बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज की मेरी वीडियो एक ऐसी बीमारी के लिए है जो हर शख्स में आम है, बच्चे हों या बड़े। ये बीमारी अक्सर सबको हो जाती है और जब हो जाती है तो बहुत मुश्किल से ख़त्म होती है। तरह तरह की दवाइयाँ खा कर भी कभी कभी शफा नहीं मिलती और ख़ासकर जो छोटे बच्चे हैं उनको सर्दियों में ये बीमारी बहुत आम है और माएँ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। इस बीमारी को हम उर्फ़ आम में खांसी कहते हैं और खांसी बहुत ज़्यादा समझें आप बहुत बुरी बीमारी है। ये एक आम बीमारी तो है मगर बहुत परेशान कर देने वाली बीमारी है। खांसी, नज़ला, गले का दर्द, सीने का दर्द, इन तमाम अमराज के लिए मैं एक आजमूदा अमल बताने वाली हूँ जो मेरे ख़ुद का आजमाया हुआ अमल है और 100% जो है इसका रिज़ल्ट है। अमल की तरफ आते हैं। अमल कुछ यूँ है, बहुत आसान है, आप लोग बासानी इसको कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने जो है बावज़ू हो जाना है और आपने जो है चमेली का तेल अपने पास रख लेना है और बाद नमाज इशा अव्वल व आखिर 3 बार आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और फिर 7 बार सूरह फातिहा माँ बिस्मिल्लाह के पढ़कर तेल पे दम करना है। यानी मैं दोबारा बताऊं कि आपने सूरह फातिहा किस तरह पढ़नी है। सूरह फातिहा को आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है और फिर सूरह फातिहा शुरू कर देनी है। जब सूरह फातिहा ख़त्म हो जाए फिर दोबारा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है और फिर सूरह फातिहा पढ़नी है। इसी तरह करके आपने 7 मरतबा बिस्मिल्लाह के साथ जो है आपने सूरह फातिहा पढ़ देनी है और उस तेल पर आपने दम कर देना है। आपका जो ये अमल है यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। अब इस तेल का काम यहाँ शुरू होता है। जब भी इस तेल को आप लगाएंगे, दिन में कभी भी नहीं लगाएंगे आप इस तेल को, ठीक है। इशा के बाद यानी कि जब आप सो रहे हों, सोते टाइम हो, तब आप इस तेल को इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। बच्चों को लगाएं, बड़ों को लगाएं, किसी पर भी आप ये तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। सोने से पहले इस तेल को लगा दीजिए, ठीक है। और ताकि आपका जो बच्चा या आप खुद हैं जो है रात को सुकून की नींद सोएं। ये तेल सीने पर, गले पर, कमर पर, पसलियों पर अच्छी तरह लगाकर जो है इस तेल का आप मसाज करें। आप खुद देखेंगे कि आपको पूरी रात खांसी नहीं उठेगी और सुबह जो है खांसी में बेहद फ़र्क होगा। इसका इस्तेमाल करने से जो है नज़ला, खांसी, गले का दर्द, सीने का दर्द में बहुत ज़्यादा इफाका होता है और बीमारी में बेहद कमी होती है। जो दवाएं आप खा के थक गए हैं, एक बार आप ये अमल करें। एक बार इस तरह तेल जो है आप बना के अपने पास रखें और उसको लगा कर देखें। इंशाअल्लाह ताला रब की ज़ात और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं से जो है आपको शफा ज़रूर मिलेगी। अल्लाह पाक हम सब पे रहमत ज़रूर फरमाएगा। बस एक बार आप इस तेल को आजमाएं और तेल सिर्फ और सिर्फ आपने चमेली का ही लेना है, कोई और तेल आपने इस्तेमाल नहीं करना। याद रखिएगा, सिर्फ चमेली का तेल आपने लेना है और ये बहुत आसान अमल है। हर कोई आसानी से इस अमल को कर सकता है और इतने पैसे भी नहीं खर्च होते जितने के डॉक्टरों में हम लोग लगा देते हैं, खर्चा कर करके थक जाते हैं। बस आप ये अमल आजमाएं और उसका पूरा फ़ायदा आपको हासिल होगा इंशाअल्लाह ताला। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स करने के लिए अपने हाथों को रोकिए नहीं। अगर आप हमें कमेंट्स करेंगे तो हमें पता चल सकेगा कि आपको कितना फ़ायदा हो रहा है हमारी वीडियो से। और फ़ायदा हो रहा है तब भी कमेंट्स कीजिए, फ़ायदा नहीं हो रहा तब भी कमेंट्स कीजिए। हमारी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया आपका। दुआओं में याद रखिएगा। जाते जाते छोटी सी बात, खुशकिस्मत इंसान वो है जिसके लिए कोई रोए और बदकिस्मत इंसान वो है जिसकी वजह से कोई रोए। मेरी नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।